सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू दिस चैनल। कैसे हैं आप सभी? आई होप सो आप सभी बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे। तो गाइस अभी जा रहा हूँ मैं दुकान। तो यहाँ देखो, यहाँ का क्या सीन है। ढांक नीचे खाई देखो, गया तो सीधा नीचे पहुँचेगा बंदा। तो बी केयरफुल गाइस। तो मिलते हैं आपसे शॉप में। तो करते हैं साफ सफाई और थोड़ी झाड़ू झाड़ू मारते हैं, फिर मिलते हैं आपसे बाद में। ओके। तो गाइस ये मेरे पास है लावा का Z91। ये मेरा पुराना हैंडसेट है। तो इसमें फोल्डर का दिक्कत है और इसका चार्जिंग पिन कुछ काम नहीं कर रहा है। तो इसको हम चेक करेंगे और इसका फोल्डर भी मेरे पास अवेलेबल है। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये Z91 कौन सी KK कंपनी का है। तो इसको लगाएंगे इसमें। पहले मैं चेक करता हूँ, इसको ओपन कर लेता हूँ फ़ोन को, फिर मिलते हैं आपसे। आप तब तक आप टाइम लैप्स इंजॉय करो। ये तो भाई लाइट नहीं है। मीटर धोखा दे देता कई बार। ये देखिए गाइस, एकदम ओके 4 पॉइंट की आ रही है। जैक सक्सेसफुली लग चुका है, लाइट गई। तो अब इसका फोल्डर चेक करते हैं मेरे। फाइनली गाइस, अभी इसकी क्लीनिंग हो गई है अच्छे से।
तो अब करते फोल्डर चेक इसमें। तो फाइनली गाइस फोल्डर ऑन हो गया है। गाइस इसको लगाने के लिए मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ T7000 ज़्यादा प्रेफर ये करता हूँ इसके। तो गाइस इसको लगाते हो। तो गाइस अभी ये लगा दिया है, फोल्डर इसमें चिपका दिया। अब इसको आधे से 1 घंटे तक ऐसे रखना पड़ेगा, थोड़ा सूखना चाहिए पूरा ग्लू। उसके बाद इसमें बैटरी वगैरह सब कुछ प्लेट फंसा के चेक करेंगे ज़रा। तो स्टे ट्यून गाइस। तो फाइनली गाइस फ़ोन रेडी हो गया है। तो चार्जिंग भी ठीक चल रही है, एकदम बढ़िया। बाकी फोल्डर भी सही चल रहा है। बढ़िया से वर्क कर रहा है। तो गाइस मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, नए फ़ोन के साथ। तो ऐसी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर फेसबुक से देख रहे हो तो फॉलो कर दें गाइस। और वीडियो को एक लाइक, मेक श्योर यू लाइक। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।